राधे राधे। मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं मेरे आंगन का फूल मधुकामिनी। तो ये बहुत दिनों बाद खिला है। खिला तो एकदम मन खुशी से भर उठा। कितनी खुशी हुई कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। सुबह को देखा, अभी तो ध्यान नहीं दिया क्योंकि बहुत दिन से खिल नहीं रहा था और इस पेड़ को काट छाट के मैं हमेशा सुंदर आकार देने में लगी हुई थी। अचानक से जब शाम हुई तो एकदम फूलों से भर उठा और इतना सुंदर दृश्य लगा कि देखते देखते ही दिन बीत जाता था, समय का पता ही नहीं चलता था।